अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसे बच्चे के पाकिस्तानी टैलेंट दिखाने जा रहा हूं जिसको आप देखोगे कि माशाल्लाह बहुत ही अच्छा टैलेंट दिखाऊंगा। और वो भी एनिमल्स की तरह से, वो तोते की बिल्कुल आप आवाज़ समझ ही नहीं पाओगे कि ये तोते की बोल रहा है कि कैसे। और पाकिस्तान इसका नाम भी मालूम करेंगे और ये यहीं का पाकिस्तानी रहायश रहने वाला है और मैं आपको दिखाऊँगा। ये है भाई क्या नाम है आपका? नोमान। भाई ये नोमान है माशाल्लाह। इसको आप इसका टैलेंट देखेंगे। क्या क्या आपके पास टैलेंट है बता दो। आवाज तोते की आवाज और घंटी की आवाज, दो आती हैं सिर्फ। भाई ये नोमान है, तोते की आवाज भी निकालेगा और घंटी की भी आवाज निकालेगा। नोमान भाई आप स्कूल जाते हो? कौन सी क्लास में हो? 7 क्लास में। अल्लाह आपको कामयाब करे। और आप कौन सी 7 क्लास में हो? कहाँ माड्रा स्कूल में पढ़ते हो? तामीनों में। चलो माशाल्लाह। आप आवाज निकाल के दिखाएं, थोड़ी ज्यादा निकाल के दिखाना, क्योंकि दोबारा निकालें तोते की आवाज। ये तोते की आवाज है। और घंटी की माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। नोमान भाई बताया नाम? हाँ भाई ये देखो, ये नोमान भाई थे जिसने तोते की भी आवाज़ निकाल के दिखाई और घंटी की भी आवाज़ निकाल के दिखाई। माशाल्लाह ताला अल्लाह इसको कामयाब करे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मैं आपको अच्छे वीडियो दिखाऊंगा गाइस। ये देखो, एक लाइन से बिल्लियाँ बैठी हुई हैं यहाँ पर। ये देखें गाइस, ये देखें, ये व्यू देखो, ये व्यू देखो। यहाँ से बिल्लियाँ देखें, ये लाइन से बिल्लियाँ बैठी हुई हैं 3-3। ये देखें, ये देखें, ये देखें, लाइन से 3-3। ये देखें, बिल्लियों की कतार लगी हुई है। ये देखें गाइस, ये देखें, ये देखें, बिल्लियों की कतार लगी हुई है। वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो दोस्तों आज हम आए हुए हैं एक पॉइंट पे और आपको मैं एक ऐसा व्यू दिखाऊंगा जिसको देखकर आपके दिल खुश हो जाएंगे। और मैं आया हूँ एक बंदर रोड पे, जहाँ आपको एक समंदर देखने के लिए मिलने वाला है और यहाँ पर बकरियाँ भी चढ़ाई जाती है। ये देख सकते हो गाइस, ये टेंपल है और ये समंदर है पूरा। ये अभी सूरज यहाँ से निकल रहा है, सुबह का टाइम है और यहाँ पर बकरियाँ घास वास खाने आती है।